वालेकुम, क्या हाल है सब? खैर ऑफिस से आज हमारे पास भाई आए थे ये कूलिंग फैन लेने के लिए। CX10 मॉडल ये कूलिंग फैन भाई ने दिया हमारे से, बहुत अच्छी क्वालिटी है, आपको चेक करवाते हैं। RGB लाइट्स के साथ ये कूलिंग फैन है। -2, 0 -7 तक जाता है। हमने भाई को चेक भी करवाया, इस टाइम -02 पे हुआ है। ये चेक करें, इसके अंदर आइस अब ये भी थी, बिल्कुल बर्फ थी, अब ये बर्फ खत्म होकर वापसी पानी आया है इसके ऊपर। जिस भाई को चाहिए हमारी शॉप पर आए। ये भाई आपने हमारी वीडियो कहाँ देखी थी? फेसबुक पे देखी थी। जो आपको वहाँ पर प्राइस दिया था आपको वही वाला प्राइस मिला हमारे पास से। ओके भाई, थैंक यू।